चारों तरफ से बांध दिया, बस हो गया काम। तभी तो मैं आपको अभी इतना अच्छा वीडियो दिखा पा रहा हूँ, नहीं तो आज वीडियो भी नहीं बना पाता। आपको और एक बात बोलूं, मुझे इस वीडियो पे 10,000 लाइक चाहिए, कर दो ना। बस ऐसे ही मांग लिया, ऐसा भी नहीं है कि मैंने इस वीडियो पे बहुत ही ज्यादा मेहनत किया। और हाँ, मुझे आप पे भरोसा है, मैं जो भी बोलता हूँ वो कर ही देते हो, तो थैंक यू सो मच। और जिस दिन मेरे इस वीडियो पे 10,000 लाइक हो गए, मतलब 10 के लाइक हो गए, उस दिन मैं आपको जरूर बताऊंगा। अच्छा लगता है आपको बता के? और आपने नॉर्मली ड्राइंग तो बहुत सारे दिए बनाने के लिए, अब कुछ खतरनाक चीज दो ना बनाने के लिए। अब हमारा पेंटिंग कंप्लीट हो चुका है, ये देखो कैसा लग रहा है, कमेंट में बताओ। और गाइस सच बताओ, ये